क्या आप जानते हैं कि अंतरिक्ष में कोई आवाज नहीं सुनाई देती क्योंकि वहां हवा नहीं होती है? फिर भी नासा ने रेडियो वेव्स को रिकॉर्ड करके ब्रह्मांड की रहस्यमयी आवाजों को सुनने का तरीका खोज निकाला है। आपको जानकर हैरानी होगी कि शनि ग्रह की अंगूठियों से आने वाली आवाजें एकदम संगीत जैसी लगती हैं, जबकि ब्लैक होल्स से निकलने वाली आवाजें डरावनी और गूंजती हुई होती हैं। सोचिए, यह आवाजें कैसी होंगी? एक अनसुना और रहस्यमय ब्रह्मांड का एहसास दिलाने वाली। ऐसे ही और मजेदार तथ्यों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें।